हेलो एंड वेलकम एवरीवन। तो आज जो मैं प्रोडक्ट लेके आया हूँ वो बेसिकली हर घर में यूज होता है। ये सिरप है बेसिकली, जो कि है बेनाड्रिल कफ फॉर्मूला। तो बेनाड्रिल एक फेमस ब्रांड है, स्पेशली इंडियन मार्केट्स में। लोग स्पेशली इसको यूज करते हैं अपने कोल्ड को दूर करने के लिए। अगर आपको कोई इन्फेक्शन हो गया थ्रोट में, उसको दूर करने के लिए सोर थ्रोट के ट्रीटमेंट में इसका इस्तेमाल होता है। और बहुत सारे इसके और भी यूजेज हैं, मैं इसको बताऊंगा आपको आगे चल के। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से यही रिक्वेस्ट करूंगा कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं, मौसम चेंज हुआ है। गर्मी से हम लोग सर्दी की तरफ जा रहे हैं। ये मंथ चल रहा है नवंबर का। तो इसमें काफ़ी लोगों को खांसी और बहुत सारे इन्फेक्शन, जैसे थ्रोट इन्फेक्शन हो गया, आपको स्नीजिंग की प्रॉब्लम हो सकती है, आपको एलर्जी हो सकती है, आपकी आईज में आंखों में पानी आ सकता है। तो बहुत सारी प्रॉब्लम हो सकती है। तो बेनाड्रिल जो प्रोडक्ट है, मैं इसका रिव्यू करूंगा और आपको बताऊंगा कि कौन कौन से सॉल्ट का यूज हुआ है, किस किस क्वांटिटी में आपको इसको लेना है, कहाँ से आप परचेज कर सकते हैं, किस प्राइस में आप किस परचेज कर सकते हैं, ये सब मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा। तो बेनाड्रिल एक कफ फॉर्मूला है जिसमें दो टाइप के सॉल्ट का यूज हुआ बेसिकली, जो कि है डाइफेन हाइड्रोमाइन हाइड्रोक्लोराइड और दूसरा है अमोनियम क्लोराइड। तो बेसिकली दो सॉल्ट यूज हुए हैं इसके अंदर, जो कि आपके सिम्टम्स होते हैं कॉमन कोल्ड के। रनी नोज जो होती है, स्नीजिंग हो गया, आपको वाटरी आइज हैं, तो ये बेसिकली डाइफेन हाइड्रोमाइन जो हाइड्रोक्लोराइड सॉल्ट है, ये इस पे काम करता है। तो मैं आपको इसके बेनाड्रिल कफ सिरप के यूजेस बताता हूँ। तो बेसिकली इसके जो यूज होते हैं वो कोल्ड के सिम्टम्स को कम करने में होते हैं। अगर आपके सोर थ्रोट है, जैसा कि प्रोडक्ट के ऊपर भी लिखा हुआ है, सोर थ्रोट है तो आप इसका इस्तेमाल कीजिए। कफ है, आपको काफी कफ निकल रहा है बाहर, तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। एक सूखे कफ के खांसी के लिए भी आती है, जिसका जो एक ग्रीन कलर की बॉटल होती है बेनाड्रिल की। ये बेसिकली अगर कफ निकल रहा है आपकी बॉडी से, तो आप इसका इस्तेमाल कीजिए। कोल्ड में इसका इस्तेमाल होता है, जैसा कि इसके ऊपर आप देख पा रहे हैं, सर्दी में। तीसरा और चौथा यूज मैं आपको बताता हूँ इसका। बेसिकली ये है कि अगर आपके एलर्जी हो गई हो, जिसकी वजह से आपको कोल्ड हो गया हो, तो इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। खांसी काफी दिनों से चल रही है, तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये बेसिकली इसके यूजेज हैं। और मैं आपको बताता हूँ ये कहाँ से परचेज कर सकते हैं। तो बेनाड्रिल एक कॉमन सिरप है, जो कि सारे मोस्टली फार्मास्यूटिकल शॉप पे अवेलेबल रहता है। आप इसे ऑफलाइन परचेज कर सकते हैं, अपोलो फार्मेसी पे मिल जाएगा, ये गार्डन फार्मेसी है, सारे फार्मासिस्ट पे ये फार्मेसी पे इजीली अवेलेबल होता है। ऑनलाइन ये प्रोडक्ट नेटमेट्स पे अवेलेबल है, अगर आप परचेज करना चाहें। 1mg पे अवेलेबल है, फार्मा इजी पे अवेलेबल है। तो ये तो हो गए इसके ऑनलाइन और ऑफलाइन अवेलेबिलिटी की। अब बात करते हैं इसके प्राइस की। ये बेसिकली एक छोटी बॉटल है, तो इसका प्राइस जो है वो 50 रुपीज़ है। मैं इसका जो एमआरपी है वो 50 रुपीज़ है। मैन्युफैक्चरिंग जो हुई है इसकी हुई है जुलाई 2019 में। तो वार्निंग भी दे रखी है, वार्निंग भी पढ़ लेते हैं। तो मेडिकेशन मे कॉज ड्राउजीनेस इन एन ओकेजनल पेशेंट। सच पेशेंट शुड नॉट ड्राइव व्हीकल्स और ऑपरेट मशीनरी फॉर 4 to 6 hours आफ्टर टेकिंग द लास्ट डोज। तो बेसिकली ये आपको बता रहे हैं कि आपको इसका इस्तेमाल करने के बाद कोई व्हीकल ड्राइव नहीं करना है और कोई हैवी मशीनरी या मशीनरी पे काम नहीं करना है, क्योंकि जिसमें कंसंट्रेशन की जरूरत हो, वो काम आपको अवॉइड करने हैं इसको लेने के बाद। तो ये वार्निंग ऑलरेडी दे रखी है। और ये भी लिखा हुआ कीप आउट ऑफ रीच ऑफ चिल्ड्रन। तो बच्चों से इसको दूर रखना है। जैसे मैंने आपको पहले बताया था, इसमें जो सॉल्ट यूज होते हैं, तो ये बेसिकली इसके सॉल्ट है। डोसेज जो दे रखी है वो साफ साफ मेंशन है कि 2 साल से कम आयु के बच्चों को ये नहीं दे सकते। चिल्ड्रन जो 2 से 5 साल के हैं, उनको आधा टेबल स्पून की क्वांटिटी में इसको देना है। 6 से 12 साल के बच्चों के लिए 1 टेबल स्पून, और जो 12 से अधिक वाले हैं उनको 2 टेबल स्पून देने हैं 4-4 घंटे के अंतराल के बाद।
और अगर आपकी खांसी 4 से 5 दिन के अंदर ठीक नहीं होती तो आप फिजिशियन को कांटेक्ट करें, ऐसा ये लोग सजेस्ट कर रहे हैं। चलिए मैं आपको बताता हूँ ये किस क्वांटिटी में अवेलेबल है। ये 50 ml की क्वांटिटी है और 50 रुपीज़ में अवेलेबल है, जैसा कि प्रोडक्ट पे देख पा रहे हैं। इसके जो साइड इफेक्ट्स हैं वो भी मैं आपको बताना चाहूँगा। बेसिकली बेनेड्रिल ने खुद ही मेंशन कर दिया अपने प्रोडक्ट के ऊपर कि इसका जो साइड इफेक्ट हो फर्स्ट ऑफ ऑल है ड्राउजीनेस, तो इसमें नींद आएगी आपको। तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये साइड इफेक्ट है इसका। दूसरा साइड इफेक्ट ये है कि अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में इस प्रोडक्ट को लेते हैं तो आपके गला सूख जाएगा, जिससे आपको इरिटेशन हो सकती है गले में। तीसरा है कि आप इसको लेने के बाद कोई भी ऐसा काम नहीं कर पाएंगे जिसमें आपका ध्यान ज़्यादा लगता है, तो ये एक और साइड इफेक्ट है इसका। चौथा साइड इफेक्ट कई लोगों में ये हुआ है कि स्किन पे रैशेज हुए हैं या इचिंग हुई है स्किन के ऊपर, तो ये चौथा साइड इफेक्ट है और ये बहुत ही रेयर है। 100 में से 1 केस होता होगा, ऐसा मैंने नेट पे पढ़ा है। तो ये एक साइड इफेक्ट और है। मैं इस प्रोडक्ट को जो रेट करूंगा, मैं इस प्रोडक्ट को काफ़ी सालों से यूज़ करता आ रहा हूँ, तो इस प्रोडक्ट को मैं जो रेट करूंगा 4 रेट करूंगा आउट ऑफ 5। तो बेसिकली अच्छा प्रोडक्ट है। आपकी जो कफ है, आपकी सोर थ्रोट है, आपको छींकें आ रही हैं, आपकी आंखों से पानी आ रहा है, ये उस सिम्टम्स पे काम करके उसको पूरी तरह रोकता है। बट इसका यूज़ ज़्यादा ना करें। और एक चीज़ और मैं आपको सजेस्ट करना चाहूँगा कि आप इसे तभी यूज़ करें जब आप कोई काम ऐसा ना कर रहे हो जिसमें कंसंट्रेशन लगता हो, या आपको कोई ड्राइव करनी है या आपको कोई अपना पढ़ाई करनी है तो उस टाइम पे ना लें। रात को सोते टाइम इसका यूज़ ज़रूर करें, जिससे कि बहुत फ़ायदा होगा। तो अगर आपका कोई भी सजेशन हो इस प्रोडक्ट के रिगार्डिंग तो प्लीज़ कमेंट पे मेंशन कीजिएगा। मैं उस कमेंट को पढ़ के एज सून एज पॉसिबल उसका रिप्लाई देने का पूरा ट्राई करूँगा। थैंक यू सो मच। हैव अ नाइस डे।